नमस्कार दोस्तों, अपनी आयुर्वेद क्लासेज में आप सबका स्वागत है। हम औषध द्रव्य परिचय के बारे में अध्ययन कर रहे थे। इस लेक्चर में हम वासा, जिसको अडूसा बोलते हैं, औषधीय प्लांट के बारे में अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले जो वासा एक सघन जड़ी बूटी होती है जिसकी हाइट लगभग 4 से 8 फीट, अकसूप या झाड़ी के रूप में ये पेड़ पाया जाता है। प्लांट आपको इमेज में भी दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम जानेंगे वासा। वासा का मीनिंग होता है रोग को दूर करने और स्वास्थ्य की वासना करना या स्वास्थ्य को स्थापित करना या पुनर्स्थापित करना। इसी वजह से इसका नाम वासा है। साथ में ही वासा के पर्यायवाची हैं वासा, वासक, वासिका, यानी वासयति, आच्छादयति। इसका मीनिंग होता है जो सघन होने के कारण प्रदेश को आच्छादित कर ले, इसी वजह से इसको वासिका बोला है। ये आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इसके साथ इसको सिंहास्य यानी सिंह मुख के सदृश होने की वजह से इसे सिंहास्य बोला है। नेक्स्ट जो पर्याय है वो है वाजीदंत, यानी इसके घोड़े के दांत के सदृश श्वेत पुष्प वाला होने की वजह से इसे वजीदंत। सिंह से हम इसलिए बोला कि जो सघन, जो इसका सिंह मुख है वो केस के सदृश पुष्प वाला होता है, इसलिए इसको इसके पुष्प हैं वो सिंह के मुख के समान होते हैं। साथ ही वाजीदंत यानी इसके घोड़े के दांत के सदृश श्वेत पुष्प निकलते हैं, इसलिए इसको वाजीदंत। वरस यानी इसके पुष्पों में अधिक मधु होता है, इसलिए इसको वरिस। साथ ही आठ रुस्का है या अतुरुस्का भी नाम से इसको जानते हैं। इसके पर्याय हैं सिंह, परना। साथ ही अडूसा भी बोला जाता है इसको। अब हम वासा के जो क्षेत्रीय नाम हैं उनके बारे में जानेंगे। तो वासा को बंगाली में इसको बोलते हैं बाकस या बसाक। इसके साथ ही इसको गुजराती में बोलते हैं अरडूसो, हिंदी में अडूसा, अरूसा, बकास या रूस या बाकस इसके नाम से जानते हैं। पंजाबी में इसको वानसा, मराठी में इसको अडुलसा, गुजराती में अरडूसो, तमिल में इसको एदाडड और तेलुगु में इसको अदासरा। तेलुगु में अदासरा, तमिल में अडाडूड, अंग्रेजी में हम इसको बोलते हैं मालाबार नट। तो ये साउथ में होने की वजह से हम इसको इंग्लिश में इसका मालाबार नट, मराठी में इसको अडालूसा, मलयालम में इसको वलिया अतालोत्कम। अभी हम जानेंगे वासा के वानस्पतिक नाम। तो वानस्पतिक नाम है इसका आधाटोड़ा वासिका, यानी वासिका का मीनिंग होता है सुगंध, और आधातोड़ा एक मालाबार का नाम है जिसको अदादोलक भी बोलते हैं। इसके नाम से इसका नाम आधातोड़ा लिया हुआ है, जो एकेन्थेन्सी फैमिली से बिलोंग करता है। इसके साथ ही अडूसा को या वासा का वर्गीकरण आचार्य चरक ने तिक्त स्कंद के अंतर्गत, वाघभट्ट ने दुर्वादिगण व भाव प्रकाश निगटू ने इसको गुडुच्यादि वर्ग के अंतर्गत इसका वर्णन किया है। वानस्पतिक परिचय के अंतर्गत हमने देखा कि एक सघन जड़ी बूटी होती है, एक सूप होता है जिसकी हाइट 4 से 8 फीट, जिसके आयुर्वेद में इसके उपयोगी भाग हैं जड़, पत्ते और फूल। महत्वपूर्ण फाइटो घटक के अंतर्गत इसमें एक उड़नशील तेल, वसा, राल, एक तिक्त क्षार, एक कार्बनिक अम्ल, अधाटोडिक अम्ल, साथ ही शर्करा, गोंद, रंजक द्रव्य और लवण पाए जाते हैं। इसके अलावा मुख्यतः वासिकीन और सुगंधित तेल, विटामिन सी, वेसिसिनोल, एडाटोडिन, बीटा सिटोस्टेरोल, ट्राइकोंटेन। तो ये सब यौगिक महत्वपूर्ण फाइटो घटक के रूप में वासा या अडूसा में पाए जाते हैं। वासा का रस है ये तिक्त एंड कसाय गुण में लघु और रूक्ष,
शीत, वीर्य और कटु विपाक वाला वासा को बताया है। वासा कफ और पित्त के संतुलन में उपयोगी होता है, इनका शमन करता है। साथ ही कंठे गले के लिए, कंदुघन खुजली में, हृदय, कुष्ठघन, कर्मीघन, अतिसार हर, असौरंग यानी बवासीर नाशक, ग्राही यानी अत्यधिक स्राव को कम करता है। पाचन यानी पाचन के लिए इसके चिकित्सीय संकेत हैं। वासा के चिकित्सीय उपयोग रक्तपित्त यानी रक्तस्राव विकारों में फूलों का चूर्ण शहद के साथ दिया जाता है। इसका रसायन यानी कायाकल्प के लिए पत्तियों के रस को शंख चूर्ण या बिल्व रस के साथ दिया जाता है। नेक्स्ट है अतिसार यानी जो वासा की पत्तियों और फूलों का रस दस्त में भी लाभकारी होता है। खुराक के रूप में इसकी वासा की पत्तियों का चूर्ण 1 से 2 ग्राम, जड़ की छाल आधा से 1 ग्राम, काढ़ा है वो 40 से 80 ml, पत्तियों का रस है ये 5 से 20 ml के रूप में खुराक के रूप में उपयोग में लेना चाहिए। अभी वासा के योग से बनने वाली जो औषधियाँ हैं उनका नाम है वासाघृत, वासावले है, वासारिष्ट, वासापानक, वासा चंदनादि तेल, वासा मुलादि तेल, वासा कांतकारी ले है, वासारिष्ट। तो ये सब आयुर्वेद औषधियाँ वासा या अडूसा के योग से बनती हैं। वासा के बारे में जो प्लांट के बारे में वानस्पतिक परिचय के बारे में हमने अध्ययन किया था। इसके पत्ते यूज में लिए जाते हैं औषधि बनाने के लिए। इसके पत्ते 3 से 8 इंच लंबे होते हैं, साथ ही दुर्गंध युक्त और भालाकार के होते हैं। इसके पुष्प होते हैं ये श्वेत वर्ण के पुष्प होते हैं, बड़े 1 से 3 इंच लंबे होते हैं। द्विओष्ठी होते हैं यानी सिंह मुख के वक्त होते हैं। वरंत पत्रक लटवाकार होते हैं। इसकी फली हैं जो 3 से 4 इंच लंबी इनकी फली होती है, जिसमें 4 बीज होते हैं। तो इस प्रकार से हमने इस लेक्चर में जाना वासा जिसे अडूसा कहता है उसके आयुर्वेदिक गुणों के बारे में अध्ययन किया, आयुर्वेद औषधियों के बारे में अध्ययन किया, रासायनिक संगठन के बारे में अध्ययन किया, वासा के पर्याय, उसका जो लैटिन नेम हमने बताया था अडोटा वासिका, उसके बारे में अध्ययन किया। धन्यवाद।